मीरक्स किचन। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही मजे की तवा कलेजी की रेसिपी शेयर करूंगी। तो ये बहुत ही मजेदार बनती है। करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें। तो चले मजेदार सी कलेजी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके ऊपर मैंने घी डाला है, आप चाहें तो इसे ऑयल में भी बना सकते हैं। तो घी मैंने लिया है, ये 3/4 कप है। हमारा मेल्ट हो चुका है तो अब मैं इसमें प्याज ऐड करूंगी। प्याज मैंने लिए थे 4 मीडियम साइज के, इन्हें मैंने चॉप कर लिया है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। चम्मच आपने इसमें मसलसा चलाना है ताकि प्याज जलता जाए, और बड़ा अच्छा ही इनका गोल्डन सा कलर हो रहा है। पिसा हुआ लहसुन इसमें ऐड करूंगी 1 टीस्पून, पिसा हुआ अदरक 1 टीस्पून, और इन्हें मिक्स कर लेंगे। जैसे ही इसमें अदरक और लहसुन का कच्चापन खत्म हो गया, इसमें मैं कलेजी ऐड करूंगी। कलेजी ली है 1.5 किलो, और ये गाय की कलेजी है। दो से 3 मिनट भूनने के बाद मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक मैंने लिया है 1.5 टीस्पून। पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे 1.5 टीस्पून। 1 टीस्पून इसमें जीरा पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी इसमें ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून। 1 टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला। 1/4 टीस्पून डालकर हमने इसको अच्छी तरह से भून लेना है, और हमने इसमें एक्स्ट्रा पानी ऐड नहीं करना। जो कलेजी का अपना ही पानी निकलेगा उसी में हमने इसे कुक करना, और उस पानी को अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है। जैसे ही कलेजी का पानी ड्राई होगा मैं इसमें टमाटर ऐड करूंगी। टमाटर मैंने लिए हैं 4 अदद, और इन्हें मैंने पेस्ट बना लिया है। अब इसमें पिसी लाल मिर्च ऐड करूंगी 1 टीस्पून। कुटी लाल मिर्च 1 टीस्पून, और नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम और ज्यादा कर सकते हैं। जैसे ही टमाटर का पानी ड्राई होगा मैं इसमें 1/2 कप के जितना दही ऐड करूंगी। दही को आपने अच्छी तरह से फेंट लेना है। दही डालकर इसे अच्छी तरह से कुक करूंगी। तो दही हमारी बहुत ही अच्छी तरह इसमें मिक्स हो चुकी है, और बड़ा अच्छा से इसका मसाला तैयार हो गया है। अब मैं इसमें 3 से 4 अदद हरी मिर्चें कटी हुई ऐड करूंगी। हरे धनिया के साथ हमने इसे गार्निश किया है। तो बहुत ही मजेदार सी तवा कलेजी तैयार है। तो आप भी इस रेसिपी को बनाएं और कमेंट करके मुझे बताएं कि ये कैसी लगी। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।